Hola amigos. I hope you guys are doing great. My name is Nadia और आज हम बात नहीं करेंगे. Basically this video is dedicated to a sweet girl who is trying to take control of her life by decluttering and organizing her life. So I hope we could help her, and life is very short. I do not encourage people to be extreme पे ना चले जाएं, उस extreme पे ना जाएं जिस पे मैं हूँ. Just like I like to minimize a lot. ठीक है. I'm a bit claustrophobic too. मुझे खुजली होती रहती, चीज़ें मुझे नहीं पसंद. And yeah. So if you guys think that stuff around you is having a negative impact on you, I think you need to take an action. और अगर आपको लगता है it's okay, you're okay cleaning the stuff around you all the time, or organizing it all the time, organizing, reorganizing, and यहाँ से चीज़ें उठा के वहाँ से ऊपर से नीचे, and या फिर you are working with the mentality कि कल काम आ जाएंगी, और बजाय इसके कि आज वो किसी के काम आ जाए, it could make someone else happy. So why not do that? So let's get started. Today I'm going to show you guys what I have in my kitchen, and let's dig in. So guys, this is my kitchen. You see the other side from there? Here you go. That's it. या फिर कुछ नीचे. So I'll show you guys. दूसरा ये कि यहाँ पे जो देगची पड़ी है इसमें उबला हुआ पानी होता है, क्योंकि यहाँ पानी अच्छा नहीं आता तो we have to boil it. फिर उसके बाद ये स्टेनर जो कि चावल को मोस्टली, उसके बाद अगर स्पैगेटी होगी, मैकरोनी होगी, उसको स्टेन करने के लिए यूज़ होता है. और अगर वो नहीं हो रहा होता तो फिर ये बास्केट बनी होती है. So it's like a multi-purpose. So this here, मेरा ख्याल मैंने बड़ी दफ़ा ये mention किया है कि this was a mistake. No offense to you, my dear oven, but this was a mistake. क्योंकि when I bought it, I was not that experienced. I was like, oh my God, it's so good, it's so fancy, it's so big. But with the passage of time, मुझे realize हुआ कि 5 चूल्हे इज़ नॉट इनफ फॉर अस. इसमें से भी अभी जो दरमियान वाला चूल्हा है उसका लाइटर जो है वो टूट गया हुआ है, और ये वाला चूल्हा, ये दोनों नहीं चलते हैं. वो मोस्टली इस्तेमाल होते हैं, और जब वो दोनों बिज़ी होते हैं तो फिर ये वाला एक और इस्तेमाल होता है, ये वाला. तो आई फिगर्ड आउट कि हमारे लिए 3 बर्नर आर मोर देन इनफ फॉर आवर फैमिली. फंक्शनल, तीनों चालू, ठीक है. देयर इज़ नो नीड टू हैव समथिंग एक्स्ट्रा, ठीक है. और ये जो अवन है दैट इज़ लाइक फुल फ्लेज अवन, गैस अवन. लेकिन इन 10 सालों में आई थिंक वी यूज इट फॉर 2 से 3 दफ़ा, बिकॉज बाद में मुझे पता चला कि देगची में कैसे बनाते हैं केक, तो वो मुझे ज़्यादा कन्वीनियंट लगने लगा. सो आई नेवर यूज दिस वन, बट इट वर्कड एज अलमारी. And even right now you would see that there is nothing behind it. I try to keep things less, even if I have a storage, for them to breathe. तो ये 5 जो आपको बॉटल्स नज़र आ रहे हैं, इसके अंदर वो चीज़ें पड़ी हैं जो कि हर वक्त यूज़ नहीं होती, फ्रीक्वेंटली यूज़ नहीं होती. झाड़न, चावल और ऑयल. So here we go. Microwave oven, definitely gas oven and microwave oven, both these things, whenever I'm going to get a chance, I'm going to give them away. So then we have spices. Spices में वो spices पड़े हैं जो कि I normally use in a handi, जो कि आपने शायद मुझे मादी के साथ यूज़ करते भी देखा हो. And कल ही मैंने ये एक almost हर हफ्ते you just
मेक श्योर कि कौन सी चीज़ें चाहिए इसमें से, कौन सी नहीं चाहिए, क्योंकि समटाइम्स आप उन 5 बोतलों में से भी कुछ यूज़ करते हैं तो फिर बेध्यानी में आप उसको इधर ही रख देते हैं। दूसरी बात, इसको बास्केट में रखने का एक मकसद ये भी है कि ये एक गेज हो जाता है, एक मेजरिंग हो जाती है, मतलब स्पेस की। मुझे पता है कि इस स्पेस के अंदर जो कुछ आएगा, बट दैट हैज़ टू बी हियर। अगर इससे ज़्यादा है तो इट मीन्स कि समथिंग एक्स्ट्रा इज़ गोइंग ऑन। ये पहले ऊपर पड़ी होती थी यहाँ पे, लेकिन अर्शद वाज गेटिंग अनोयड के चाय बनानी होती है, मुझे पत्ती ऊपर से सारे मसाले निकालने पड़ते हैं, सो आई पुट इट हियर, आई चेंज इट्स प्लेस, ठीक है। तो क्योंकि मकसद होता है किसी भी चीज़ का, किसी भी जगह का फंक्शनल होना, उसका एस्थेटिक्स भी होने चाहिए और फंक्शनैलिटी भी होनी चाहिए। सो हियर वी हैव चाय की पत्ती, नमक, पेट में दर्द हो जाए तो चूरन। देन वी हैव इसमें है थोड़ा सा बहुत रह गया है, दैट वाज लाइक आमंड ऑयल, और थोड़ा सा उसके अंदर ही कोकोनट ऑयल। और इसके बाद इसमें है टर्मरिक, इसमें है कोरिएंडर, जो कि थोड़ा सा और रह गया था, साबित पड़ा था, आई वॉज गोइंग टू क्रश इट एज वेल। टर्मरिक, गुड़ आई मोस्टली यूज़ समटाइम्स इन चाय, या कभी कभी आई मेक गुड़ के चावल, तो दैट इज़ यूज देयर। सो मोस्टली ये कल हो गई थी आधी बॉटल, तो मैंने दोबारा उसके अंदर गुड़ को तोड़ के डाल दिया। सो इट वाज ब्लैक पेपर आई यूज़ साबित ही, जब क्रश करनी होती है देन आई क्रश इट आई दैट। रेड चिली पाउडर, आप देखोगे मेरे पास जौहर जोशान बहुत ढेर सारे होंगे, बिकॉज माई मॉम गिव्स इट टू मी। मुझे ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो जाता है। दिस इज़ जौ का दलिया, दिस इज़ चीनी, एंड देन वी हैव लाइक अ ईयर सप्लाई ऑफ अचार। एंड अचार मर्तबान में नहीं है क्योंकि मर्तबान का पैंदा इतना अच्छा नहीं है, दैट वाज लाइक डैमेज हुआ था, तो आई पुट बादाम इन इट इंस्टेड। ठीक हो गया। सो आई लाइक द व्यू फ्रॉम हियर, though it's not that pleasant a view, but I get a chance to see my neighbors, what they are doing. They have an open kitchen, what a luxury. So yes, then we go here. अच्छा, इसमें भी I have like I keep these glass क्योंकि ये टूटते नहीं हैं, प्लस इसमें पानी पीना अच्छा लगता है मुझे। And then स्टेनर और ये और टूथब्रश इसलिए है सफाई के लिए, जहाँ कॉर्नर्स में आपका हाथ ना जाए वहाँ टूथब्रश चले जाता है। देन यहाँ पे जब मैं सारे बर्तन धो लूँ फिर यहाँ पे आ जाते हैं। उसके बाद ये जो नहीं चाहिए होते, जैसे ये देगची भी अभी लटकी भी है ऊपर, तो ये सब फिर नीचे चले जाते हैं एक बास्केट में, विच आई विल शो यू। और ये बॉल्स भी चले जाएंगे, तो फिर यू विल सी मोर ऑफ अ स्पेस। इवन दिस ग्लास विल आल्सो गो, so you would see more of the space. आप देख रहे होगे कि मेरे रैक की हालत बहुत ख़राब है। that's like बेचारा ख़त्म होना, एक तहंग उसकी ख़त्म हो चुकी है, but still I'm using it because why I'm not changing it, I'll show you, I'll tell you in my coming videos. Okay, so number of cups I have is 3, and एक जो है वो आटे में पड़ा है, बाकी 2 ये हैं। so 2 लोग चाय पीते हैं तो 2 लोग के कप है। ठीक हो गया। So let's get started from here. Here I keep my laundry basket, and here I keep dustbin, trash can के जो liners होते हैं, जो क्या कहते हैं, लिफाफे होते हैं। Then we have आटे की पेटी, उसके ऊपर एक देगची पड़ी है फालतू वाली, और ये सफाई का सामान। And then you have ये वो वाली टोकरी है जिसमें which tends to get everything which does not have a place upstairs, up here. Okay, so just visual clutter कम करने के लिए I keep them here. जब आपको चीज़ चाहिए आप वहाँ से निकाल सकते हैं। And there are some other things, just 3 more items. और बिल्कुल एंड में जाके there is a cooler. That's it.
ये वो डब्बा है जिसके अंदर वो चीज़ें पड़ी होती हैं जो कि जिसमें दालें आ जाती हैं, जिसमें चीनी आ जाती है, जिसमें मिसलेनियस आ जाते हैं किचन के, जो कि आई कीप हियर। इसमें कुछ सीड्स भी पड़े हैं एंड oops yes custard and things, and I make sure कि I use them frequently ताकि कुछ जमा ना होता जाए और ये जोहर जशान दे। My mother always gives me बाकी yes, let me show you what I have here. जोहर जशान दा seeds, maida. I personally don't like maida. I prefer brown आटा, मुझे वो ज़्यादा बेहतर लगता है। Beans. I made homemade shampoo. That was one of the ingredients. I'll tell you that story as well. That was a bad experience. Dal. That was मूंगी मसर की दाल जिसका लिफाफा फट गया था, मैंने इसको लाइमलाइट के लिफाफे में डाल दिया। नमक, that's isbagol, that's color, that's refined custard, two more colors। मादी के लिए डो बनाई थी मैंने, play dough, that was where I got them। More Georgia Shondas, chini, that's right, I just got it and never used it। एक दफ़ा खोली थी, पता नहीं कहाँ यूज़ की। More custard, दाल माश, अनारदाना, साल पुराना तो हो गया होगा, haven't used it yet। और black salt, काला नमक, never used this as well, so that's pretty much it। This is also a measuring, क्या कहते हैं, इस डब्बे का मकसद ये है कि इससे ज़्यादा चीज़ें एक्सीड ना हो। अगर हो रही हैं तो वो क्यों हो रही हैं, जो हैं पड़ी हुई, जैसे अभी हम बहुत कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें से। सीड्स तो लगाने हैं, ऐसा यस, वी गॉट टू मेक श्योर कि हम अच्छा आज दाल बनानी है। नमक तो तब यूज़ होगा जब नमक वहाँ पे ख़त्म होगा, चीनी भी तब यूज़ होगी जब चीनी वहाँ पे ख़त्म होगी। अगर मेक श्योर कि एक पैकेट कस्टर्ड बना लिया जाए, ठीक है। एंड देन आई डोंट नो काला नमक मैंने कहाँ यूज़ करना है यार, इसकी तो बारी नहीं आती, इसको भी बाहर निकाल के रखना पड़ेगा। आई डोंट नो कि अनारदाना एक्सपायर होता है कि नहीं, नॉट श्योर। दाल इसबगोल मादी के लिए, there you go। There we are, voila।